बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे एस&आर कुकिंग सीक्रेट्स पे आपका खुश आमदीद। आज हम बनाने जा रहे हैं कहवा, जो कि सर्दियों में अगर आपका गला ख़राब हो जाए तो वो बहुत ही कारआमद और मुफीद होता है। तो हमने उसके लिए ले लिए हैं सौंफ, करी पत्ता, सब्ज़ इलायची, चंद लौंग, दालचीनी, मोटी इलायची और करी पत्ता। तो अब हम बनाना शुरू करेंगे। इन सब अज्जा को पानी में डालकर हम अपनी पतीली को चूल्हे पर रख देंगे। आंच को हमने दरमियाना रखना है। अब हम इसमें सौंफ डालेंगे, हमने इसमें चाय की पत्ती का भी इस्तेमाल किया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हमने इसमें ग्रीन टी डाली है। इसको अच्छी तरह से पकने दें। मोटी इलायची को डाल दें। अब हम इसको दम पर रख देंगे। इसके अच्छी तरह से उबल आने तक का इंतज़ार करेंगे। हमारा खसूसी कहवा, जो कि खांसी के लिए काफ़ी मुफीद है, वो तैयार हो चुका है। अब हम इसको छानने की तरफ चलते हैं। आपने इसको छानने की मदद से अच्छी तरह से छान लेना है। आपका अगर गला ख़राब हो, खांसी हो या तो ज़ुकाम हो, तो ये उसके लिए बेहतरीन इलाज है। आप हमारा फैसलाबादी कहवा ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। हमारी अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दें। फ़ी अमानिल्लाह।